الحمد لله وحده ثم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم برزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وقال الله سبحانه وتعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وقال الله سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا وقال الله سبحانه وتعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض قابل احترام اور قابل صد احترام بھائی اور دوستو اللہ جل جلالہ رحمان والہ کی نعمتوں کی کوئی حد نہیں ہے. خود اس نے فرما دیا کہ اگر تم نعمتوں کو گننا چاہو تو گن سکتے. بے شمار نعمت, لیکن یوں کہتے ہیں کہ ایمان اور ایمان کی محنت, اگر اس سے بڑی کوئی نعمت ہوتی اللہ کے ہاں تو نبیوں اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیمات کو اللہ پاک وہ دے کر بھیجتے. لیکن تمام انبیاء تمام رسول علیہ الصلوۃ والتسلیمات کو اللہ نے ایمان کی دعوت, اس کی محنت اور اس کے ساتھ دعا, دعوت اور دعا دونوں چیزیں دیکھیں. ہم پر اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے, اللہ نے ہم کو مسلمان کے گھر پیدا کیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا, اس امت کی ذمہ داریاں بتلائی, اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے سامنے اس امت کی خوبیاں آئی تو عرض کیا کہ مجھے یہ امت دے دی جائے. حق تعالیٰ شاہ نے فرمایا کہ نہیں, یہ امت تو نبی آخر زمان, تو اگر آپ امت نہیں دیتے ہیں تو مجھے اس امت میں سے بنا دیجئے. جلیل القدر اتنا بڑا پیغمبر اس امت میں ہونے کی تمنا کر رہا ہے, معمولی بات نہیں. اس لیے جب امت اپنی ذمہ داریوں کو امت ہونے کی, جیسے یہ سارا پورا آپ کا یہ حج کر رہا ہے, ہر ایک کی اپنی اپنی الگ الگ ذمہ داری ہے, ڈاکٹروں کی, نرسوں کی, اور جو خواتین ڈاکٹر ہیں ان کی, سب کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں. اور دنیا ہے ہی ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی جگہ. ایک گھر میں 10 افراد ہیں, گھر کا بڑا باپ دادا ضروری ہے, اگر وہ ذمہ داری پوری کرتا ہے تو گھر کا پورا نظام صحیح, بچوں کی تعلیم, تربیت, شادیاں, ان کی ضرورتیں, سب کچھ. اور اگر وہ خود ذمہ داری پوری نہ کرے, کون لڑکا کہاں گیا, لڑکی کہاں گئی, کیا ہوا, کون اس کا دوست, کہاں بیٹھتا ہے, کہاں اٹھتا ہے, پھر گھر تتر بتر ہو جاتا ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نحن معاشر الانبیاء
हमारी नबियों और पैगंबरों की पूरी जमात पीछे वालों को पैसों का, जमीनों का, जायदादों का वारिस नहीं बनाती। जो कुछ हम अल्लाह के यहाँ से लेकर आते हैं हम उसका वारिस बनाते हैं। क्या लेकर आए? दीन और दीन की मेहनत। इस उम्मत का बच्चा बच्चा, वो इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, सदर हो, मालदार हो, गरीब हो, ताजिर हो, काश्तकार हो, जवान हो, बूढ़ा हो, घर के कोने में बैठने वाली खातून, इस उम्मत का बच्चा बच्चा इसका जिम्मेदार है। इसलिए हमारे हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि वमन अहसन कौल मिम्मन दआ इलल्लाह वअमिल सालिहा। पहले जुमले से तो इस उम्मत के हर बच्चे बच्चे को पूरे आलम की जिम्मेदारी बताई कि तुम सिर्फ अकेले नहीं हो, ये पूरा आलम और क़यामत तक आने वाले इंसान, क्योंकि हमारा अकीदा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं। हुज़ूर अपनी वाली पूरी जिम्मेदारी इस उम्मत के हवाले कर गए। दुनिया से और उम्मत से रुख्सत होते हुए अरफात का मैदान था, आपको मालूम था कि मेरा आखिरी हज है, हज्जतुल विदा है और उम्मत के दरमियान से जाना है। तो उम्मत को जो आपने वहां दिया, जाहिलियत की जितनी असबियतें थी, मेरी कौम, मेरी बिरादरी, मेरा इलाका, मेरा आदमी, मेरी जबान, ये सब जाहिलियत की चीजें थी, उन सब को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैरों के नीचे दफन किया। याद रखना, इसलिए कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से पहले हजरत, हमारा और आपका अकीदा है, अल्लाह पाक ने हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमान पर उठा लिया। 36 साल की उम्र थी, उलमा ने लिखा है जो शौक उनकी उम्र 36 साल, उन्होंने एक पेशीन गोई की थी। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि लोगों तुम मुझे क्यों सताते हो, मैं तो अल्लाह का रसूल हूँ, तुम्हारी रहबरी के लिए आया हूँ, तुम्हें सही अच्छे बुरे की, खरे खोटे की, नेकी बदी की तमीज कराता हूँ। ऐसे हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा था, إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ. میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کی تمام باتوں کی تصدیق کرنے والا اور اس کی خوشخبری سنانے والا ہوں کہ ایک نبی آخر الزمان जिनकी नबूवत क़यामत तक के लिए, जिनकी शरीयत सुन्नत क़यामत तक के लिए, और उसी में तमाम बशरियत की दुनिया आखिरत की फलाह और बहबूद, उसके अलावा कोई नहीं सर। आसमान पर उठा लिए गए, रोए जमीन पर कोई नबी नहीं, कोई पैगंबर नहीं, कोई अल्लाह का तारुफ बनाने वाला, आखिरत समझाने वाला, मरना है इसलिए कि दुनिया में तो जो भी आया है और जो आ रहा है और आइंदा जो आएगा वो मरने ही के लिए आ रहे हैं। दुनिया में जो आया है वो मरने ही के लिए, नबी तक नहीं रहे, जब हुजूर से भी फरमा दिया असारे नबी, तो मरना हर एक को है। और इसीलिए बीच में याद आए तो सुना दो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग अपनी अकल और अपनी समझदारी और अपनी उसकी बहुत दावे करते हैं ना, बहुत ज़हीन है, बहुत समझदार है, बहुत ऐसा है, बहुत ऐसा है, बड़ी सलाहियतें हैं। हुज़ूर ने फरमाया, अल कईस मन दान नफ्सहु व अमिल लिमा बाद अल मौत व अल आजिज मन अतबअ हवाहु नफ्सहु हवाहा व तमन्ना अला अल्लाह अल अमानी अव कमा क़ाल अलैहि सल्लम। तुम में सबसे ज्यादा समझदार
जिसकी समझदारी पर हुजूर की मुहर लग जाए उसे ज्यादा कोई समझदार हो सकता है? शर्त लगा दिया, मुहर लगा दी, तुम्हें सबसे ज्यादा समझदार वो मर्द और वो औरत, इसलिए कि मर्द और औरतों दोनों को अल्लाह ने पैदा किया है और दोनों को जिम्मेदारियां दी है, दोनों में जान माल सलाहियत समाज भूत सब है। सबसे ज्यादा समझदार वो है जो अपनी जी की चाहतों और अपनी मनमानियों पर काबू पावे और मरने के बाद की जिंदगी में काम आने वाले अमल करे। लेकिन जो मरता है वो दुनिया की क्या चीजें ले जाता है? बादशाह भी मरे, राजा भी मरे, रानियां भी मरी, बड़ी बड़ी शहजादियां, लेकिन जो किया वो ले गए। इसलिए कहते हैं कि जो जिस चीज को बनाता है वो उसका नफा नुकसान भी बताता है। ये जितनी मशीनें इंसानों के हाथ से बनती है, ये पंखे, ये लाइट, ये पहिए, तुम्हारा अस्पताल तो सारा मशीनों से भरा हुआ है, ये इसकी मशीन, ये इसकी मशीन, ये इसकी मशीन है जी। और अभी ये सुना रहे थे कि अब तो ओपन सर्जरी, हार्ट के ओपन सर्जरी की भी यहाँ शुरुआत हो गई, उसकी मशीनें भी आ गई। ये सब इंसानों के हाथ की बनी हुई, इस मशीन का क्या नफा, इसका क्या नुकसान? इसीलिए जहां नफा बताता है उसके इस्तेमाल का तरीका भी बदलाता है। मामूली सी, मुझे याद आया मेरा बचपन का जमाना, हमारे यहाँ दस्तूर था कि वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह साल में एक मरतबा दर्जी को घर बुला लेते थे, सारे भाई बहनों के सब के कपड़े घर में। वो दर्जी साहब जो है खाना खाने के लिए गए थे, घर गए हुए थे, मैं था, मुझे तो मालूम नहीं, मैं बैठ गया कुर्सी पर और मशीन चलानी, भाई ने मशीन चलानी शुरू की और मैं खड़ा था, भाई डर गए थे। तो मैं उनको कह रहा था कि भाई ये नहीं चलानी चाहिए। उनको रोकने के लिए मैंने अपनी ये उंगली उस सुई के नीचे डाल दी तो तार पार हो गई कि मशीन तो ऐसे रोका जाता है, उसके रोकने का तरीका और है। तो ऐसे ही नफा भी बताते हैं, उसके इस्तेमाल का तरीका भी बताते हैं, उसका नुकसान भी बताते हैं कि अगर उसको इस तरीके से। इंसान एक वो मखलूक है जिसको अल्लाह ने तने तनहा बिला शिर्क के गैरे अपनी कुदरत कामिला से, अपने दस्त कुदरत से बनाया। ये जितने माशाल्लाह सरकार करोड़ कैसे कैसे हैसियत के हैं, ये सर से पैर तक के आला महीन कैसा नुथवा, मादे तौलीद मनी का निंदा कतरा, इतना सा कतरा, उससे ये आंख है, ये कान, ये हाथ, ये पैर, ये सब पूरी बॉडी, पूरा जिस्म। सारी दुनिया के जितने अकलमंद हैं वो सब जमा हो जाए, पानी पर कोई नक्शा बना सकता है? है? पूरा तालाब भाई, शिफा अस्पताल बनाना है, चार फ्लोर होंगे, इतने बेड होंगे और ये सेक्शन होंगे, पानी पर बन जाएगा? है? मकान बनाना है, तीन बेडरूम बनाने हैं, बाथरूम बनाने हैं, ये बनाना हो बन जाएगा? उस अल्लाह को पहचानो जिसने एक कतरे में आंखें, कान, हाथ, पैर, जबान, दिल, दिमाग सब उसने अपनी कुदरत से बनाया। इसलिए उलमा ने लिखा है कि इंसान की जिम्मेदारी बहैसियत इंसान होने के, कैसे बात, कोई हो, जो आदम का बेटा, जो हवा की बेटी, बहैसियत इंसान होने के सबसे पहली जिम्मेदारी अपने खालिक और मालिक को पहचानना और उसको समझाने के लिए
अल्लाह पाक ने खुद कैसी मिसालें दी है और कितना अंदाज से समझाया है। والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات شحا فأثرن به نقعا فأثرن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود। और बहुत सारे वाक्यात हैं, बहुत सारी आयतें। एक जानवर भी अपने रखेवाल को पहचानता है। आपने बकरी पाली है, आपने बैल पाला है, आपने घोड़ा पाला है, आप गाय है, आपके दरवाजे पर जो भी आता है उस घर के बच्चे को गाय पहचानती है, बैल पहचानता है घर का। क्यों? घर वाले उसकी सर्दी गर्मी का ख्याल रखते हैं, उसके उसकी भूख प्यास का ख्याल रखते हैं, उसका चारा, उसकी पानी, उसका पानी, अगर बीमार हो जाए तो दवा दारू। इसलिए जानवरों को मुस्तकिल डॉक्टर नहीं, डॉक्टर है मुस्तकिल जो एनिमल डॉक्टर जो उनका इलाज करते हैं। उस घर का बच्चा इस बैल की दुम से लटक जाए, उसकी पीठ पर सवार हो जाए, कुछ नहीं कहता। लेकिन कोई पराया दूसरा जरा करीब से गुजरे तो ये बैल मारने के लिए रस्से तोड़ाता है। ये क्या है कि ये अपने पराये को पहचानता है। इंसान को सबक पढ़ाया है कि कम से कम उस अल्लाह को तो पहचानो, तुम कुछ नहीं थे, लम तकुन शैता हलता अलल इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा। हर इंसान पर एक जमाना वो गुजरा है कि वो कोई काबिले तज़किरा चीज ही नहीं था। अब ये जो मादे तौलीद जिससे बच्चा और इंसान पैदा होता है उसको हम मनी कहते हैं, उस मनी को बोलना कितना घिनौना है, कितना घिनौती कि तुम तो ऐसे थे, तुम्हारा कहीं वजूद नहीं था। लकद खलकनल इंसान फिर अजीब कहा सूरह वत्तीन में अल्लाह ने कसमें खाई, वत्तीन वज़ैतून वकूरी सिनीन वहज़ा अल-बलद अल-अमीन लकद खलकनल इंसान फी अहसन तक़वीम। मक्के की कसम खाई, तीनों जैतून की कसम खाई, इसको हमने कितना हसीन, कितना खूबसूरत और कैसे अच्छे ढांचे में पैदा किया। और फिर इसको हमने जो दौलतें दी है, जान माल और सलाहियत समझबूझ, और ये तीनों चीजें तमाम इंसानों में मुशरक, जो सुबह से शाम तक अल्लाह की शान में गुस्ताख काम करते हो उनके पास भी ये तीन चीजें, और सुबह से शाम तक सजदे में पड़े रहते हो उनके पास भी जान माल और सलाहियत। और फिर इस पर इख्तियार दिया, तो वक्त हमने दिया है, उम्र हमने दिए, वक्त कहो, टाइम कहो, लाइफ कहो, उम्र कहो, क्या अल्फाज है। माल हमने दिया, वक्त हमने दिया, सलाहियत और समझबूर, दिमाग की एक चूल हिल जाए तो बहुत अच्छी पर्सनालिटी, जिसम बहुत तगड़ा है लेकिन दिमाग की चूल हिल गई, क्या कहते हैं इसको, पागलखाने में दाखिल कर दो। इसलिए कि वो हरकतें ऐसी करता है, ऐसी बोलता है। वो एक दफे कोई बड़ा पहलेदार गया था पागलों के अस्पताल में, तो तारुफ कराने लगे कि ये फुलाने है, चुनी है, चुना है, ऐसे है। उन्होंने कहा कि हाँ हाँ आप भी आ जाइए, हम भी ऐसे ही थे, ठीक हो जाओगे, आप भी ठीक हो जाओगे। उनसे भी कहा था जो बहुत बड़ी हैसियत के अपने दावेदार, आप भी ठीक हो जाए। एक चुल हिल गई, आंखें हैं, कान है, हाथ है, पैर है। इसलिए जान माल और सलाहियत हर फर्द बशर के पास, मर्दों के पास भी, औरतों के पास, मस्जिद में, मगरिब में, शिमाल में, जुनूब में, और हर एक को इस पर इख्तियार दिया। हमने तुम्हें आंखें दी है, तुम्हें देखने का इख्तियार है,
कान दिए हैं सुनने का इख्तियार है, जबान दी है बोलने का इख्तियार है, हाथ पैर दिए हैं इस्तेमाल का इख्तियार है, पैसा दिया है इस्तेमाल का इख्तियार है, दिल दिमाग दिया है सोचने समझने और अच्छे बुरे की तमीज करने का तुम्हें इख्तियार है। लेकिन याद रखना कि इसी पर सारी दुनियावी जिंदगी और उखरवी जिंदगी, इस सबके बनने और बिगड़ने का दारो मदार इन्हीं तीनों पर, इनके सही इस्तेमाल और गलत इस्तेमाल पर। मुश्किल ये है, हमारे हजरत जी रहमतुल्लाह ने एक मरतबा वहां बांग्लादेश का इज्तिमा था, बहुत बड़ा मलमा कई लाख का, फरमाया था कि भाई इस वक्त की सबसे बड़ी मुसीबत ये है कि हर आदमी को ये दावा है कि जो मैं सोच रहा हूं वही सही है, हर आदमी। फिर फरमाया कि घर में मियां बीवी की लड़ाई कब शुरू होती है, वो कहती जो मैं कह रही हूं वो सही, ये कह अगर तू घर में बैठने वाली दुनिया तो मैं देखता हूं यहां से शुरू होती है, ये कह फिर मियां बीवी से शुरू हुई, बात बेटों में शुरू हुई। और मुझे याद आया कैनेडा में था मैं, टोरंटो में एक साहब आए, कमल साहब चार लड़कियां हैं शादी के काबिल है, लेकिन चारों बहने कहती हम आप अब्बा जो कहोगे करेंगे, शादी नहीं करेंगे। शादी नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे? तो उन बेटियों ने कहा कि जब शादी करेंगे तो आपके जैसे करना है ना, जैसे आप लोग मेरी माँ से आपकी और आप मेरी माँ की आपसे सुबह शाम ये झगड़े होते हैं, तो ये इसके लिए शादियां करें। इसलिए कहते हैं अपने घरों का माहौल बनाओ। क्या क्या सुनाओ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 600 साल की जहालत और शिर्क और कुफर के बाद आप तशरीफ लाए, इंतजार था लोगों को बहुत, वो नबी आखिर जमान, नबी आखिर जमान, यहां तक के ये सलमान फारसी, हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला, इनका पूरा खानदान आग का पुजारी था, ये आग को पूजते थे, और उनके पास जो पादरी था उसके वो उनको बताता था, एक मर गया दूसरा मर गया, जब तीसरे पादरी के पास तो हजरत सलमान ने पूछा कि भाई ये मरते जा रहे तुम्हारे बाद फिर हम कहाँ जा रहे हैं? तो उस पादरी ने यूं कहा था कि नबी आखिर जमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में पेशन गोईयां हैं और उनकी आमद का और उनकी तशरीफ आवरी का वक्त हो गया है। अच्छा तो कहाँ आएंगे? कि मक्के में आएंगे, अरब में आएंगे। तो अरब तो बहुत दूर हो, तो ईरान के थे और ये हिजाज। अच्छा अगर मैं चला भी जाऊं और पहुंच भी जाऊं तो उनको कैसे पहचानूं? वहां तो बहुत लोग होंगे, कोई अलामत कोई निशानी? तो उस वक्त उस पादरी ने तीन निशानियां बताई थी, वो सदके का माल नहीं खाते, हदिया कबूल करते हैं, और तीसरी अलामत बतलाई थी उनके मोंढे पर गोश्त की एक बोटी कबूतरी के अंडे जितनी उभरी हुई है वो उनकी नबूवत की मोहर है। आदमी में जब सच्ची तलब होती है ना, तो फिर आदमी रात देखता है ना दिन देखता है, सर्दी ना गर्मी, सहाबा की पूरी सूरत हमें बतला रही है। सलमान को लग गए कि अब तो जाना है, निकले, देखा है काफला जा रहा है, जैसे बहुत सुन को हमने देखा किसी जमात को जाते हुए देखकर, वो भी उनके साथ, मैं भी आपके साथ चल सकता हूँ, आ जाओ। वो ये जो इस वक्त सऊदीया में जो है सलमान, इनसे पहले इनके भाई थे ना अब्दुल्ला, अजीब अजीब किस्सा, वो अब्दुल्ला वहाँ अमेरिका यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, और जब वहाँ पढ़ने के गया तो यूनिवर्सिटी जो फलों ने उसको एक एडवाइजर एक लड़की दी थी, ये तेरी एडवाइजर, ये तुझे बताएगी, हाँ ये वो जो करते हैं।
वो ईसाई लड़की थी, अल्लाह का करना आ गया रमजान मुबारक का महीना। आदमी सीने में दिल रखता है कि ईंट पत्थर नहीं है, दिल ही तो है, दिल ही तो है, न संगो के कोई इसको सताए कि दिल है। एक दिन ख्याल आया कि अल्लाह ये रमजान का मुबारक महीना, दुनिया की तमन्ना होती है कि खुदा हमारा रमजान हरमैन शरीफ में करा दे, हम तवाफ करें, उमरे करें, सरकार पर सलातो सलाम, मैं रॉयल फैमिली का, मेरे लिए कोई रोक टोक नहीं। और फिर एक मुसीबत पर मुसीबत, ये मेरे पीछे साये की तरह लगी हुई है हर वक्त। ए अल्लाह, उनका खुद का बयान है, वो चार महीने के लिए फिर हमारे यहाँ आए और चार महीने लगाते गए और अभी हर साल चार महीने में दे रहे। उन्होंने ही सुनाया कि मैं जबर की नमाज में सज्दे में बहुत रोया, परवरदिगार ये सारा रमजान का मुबारक महीना और ये मेरी रहबरी फरमा, मेरी रहबरी फरमा। कि मैं मस्जिद से निकला तो देखा कुछ लोग सामने से आ रहे थे, उन्होंने मेरी शक्ल सूरत देख कर अस्सलाम अलैकुम, तो मेरे तो जान में जान आ गई कि कोई अपने भाई है। वो इधर आए, मैं उनकी तरफ चला, वही मुझे बिठा लिया और बिठा करके मुझसे बात की, क्या करके हो, कहाँ हो। कहले मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाई है और मेरा सेमेस्टर चल रहा है और अभी। उन्होंने कहा कि एक बात है, उन्होंने बहुत प्यार से बात कि देखो हम रॉयल फैमिली के हैं, हम शहजादे हैं, हम बड़े बाप के हैं, हम लखपति करोड़पति हैं, हम इतने बेटों के बाप हैं, इतने राष्ट्र, ये सारी निस्बतें तो बाद की है। सबसे पहले हम अल्लाह के बंदे हैं और उसी सांस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती। जैसे बाप के बेटे होने के नाते कुछ जिम्मेदारियां हैं, बेटों का बाप होने के नाते कुछ जिम्मेदारियां हैं, अल्लाह का बंदा नबी का उम्मती होने के नाते भी जिम्मेदारियां हैं। इस तरह की कुछ बातें ऐसे की और ये कहते हैं दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं परवाज मगर रखती है। बात दिल से निकलती है, असर रखती है, पर नहीं परवाज मगर रखती है। वो दिल तक पहुंचती, वो जमात थी बांग्लादेश की और उस वक्त के जो वहां के सबसे बड़े जिम्मेदार थे उनकी जमात थी। वही बैठे बैठे उनकी तीन दिन की नकद तश्कील हुई, फिर मालूम हुआ कि उनका सेमेस्टर है, लंबा है, तो उन्होंने फिर चिल्ला दिया। खैर, नमाज के भी पाबंद माशाल्लाह वक्ती लगा रहे, अल्लाह की शान जब उनकी तालीम कंप्लीट हो गई स्टडी वगैरह वहां की, तो वापस सऊदी आ रहे थे। हॉलैंड के एयरपोर्ट पर खड़े थे, फ्लाइट बदलनी थी कुछ जाना नहीं, तो एयरपोर्ट का मैनेजर, उसके पास तो लिस्ट होती है पूरी और कौन किस तरह का कौन है, इनके पास है आप यहाँ कैसे खड़े हैं, ये भी मुझे ट्रांजिट वीजा चाहिए, शहर में जाना है। शहर में कहाँ जाना है, मस्जिद जाना है, कौन सी मस्जिद जाना है, वो तो मुझे भी नहीं मालूम। एयरपोर्ट के मैनेजर ने पूरी लिस्ट देखी, एक मस्जिद वालों का फोन, उसके मैनेजर ने फोन किया, भाई एक आदमी है रॉयल फैमिली का है, मक्के मदीने का है और मस्जिद, वो सारे साथी आए, ये ले गए वहां रहे, उनके साथ गर्ज तालीम कुछ हो रहा था दो तीन दिन। उसके बाद अल्लाह की शान, वो आए निजामुद्दीन, अब शाहजादा तो ये कि भाई खमखल के लिए नाम पर बहुत शोर होता है ना, नाम पर बहुत शोर होता है, थोड़ा मौलाना सब आए हैं तो लगा लो भीड़। तो उसका पता न चले उसके लिए रूम दिया उसको और किसी को पता नहीं चलने दिया। मेरे जिम्मे उस दिन मगरिब के बाद अरब मेहमानों में बयान करना था, बात करनी थी,
मुझे जब मालूम हुआ था तो पहले मैं उसके रूम में गया कि मैं मिल लूं, मैं हाथ का इकराम करना जरूरी है, तो वहां थी नहीं वो। तो खैर मैं चला गया, अपना बयान किया, बयान के बाद आया तो वो कमरे में थे। मैंने भाई मैं तो तुमसे मिलने आया कि नहीं, मैं तो तुम्हारे बयान में पहुंच गया था, मैं तो वहीं बैठा था। उसके बाद उसने ये सारे सुना के कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हर साल मेरे 4 महीने लग रहे हैं रॉयल फंड। अब कितने तुम्हें सुनाऊं, कहां कहां सुनाऊं। इराक का एक लड़का, वो भी अमेरिका से पढ़ के आया, और जैसे बसरा एयरपोर्ट पर उतरा उसे अरेस्ट कर लिया दहशतगर्द, क्या कहते हैं टेररिस्ट, अंदर कर दिया। 2-3 महीने तक अंदर ही रहा, फिर उसका केस चल रहा था, उसकी तारीख थी, तो 3 जज आए अमेरिका से उसका केस चलाने के लिए, मुकदमा चलाने के लिए। इसको कि आज आपकी सुनवाई होगी और आपको बुलाएंगे। बहुत अच्छा मुझे, लेकिन उन्हें यह था कि मेरे लिए तो आज मजमा भी बहुत बड़ा जमा हो गया था कि आज इसको क्या करते हैं। वो ये समझ रहे कि मेरे लिए तो फांसी ही का ये हुक्म करेंगे। तो मैंने कहा कि मुझे 2 रकात नमाज पढ़ लेना, जो खुदा करे हम नमाज को समझे। नमाज कितनी बड़ी दौलत, हुजूर ने मेराज से ला कर दी है, ये मेराज का महीना है, रजब इसी में हुई थी। अब 50 थी वो तो हजरत सलाम घर उनका के आप जिस उम्मत के पास जा रहे हैं 50 पढ़ेंगी, वो 5 भी पढ़े तो गनीमत है, कम कराइए। 9 मरतबा गए अल्लाह की जनाब में, कम करिए। 9 मरतबा में 5-5 कम हुई, कितनी रह गई 5। कहा के और कम कराइए, फजर ईशा जो हाल है इस वक्त उम्मत का। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अब तो मुझे शर्म आती है, उलमा तो उलमा है, इसलिए कहते हैं उलमा की सोहबत, उनके पास बैठो, उठो, पूछो, समझो। कि 9-10 दफे शर्म नहीं आई और 10वीं दफे में शर्म आ रही है। किससे शर्म आ रही, कि अल्लाह से नहीं। कि आम तौर पर मामूल ये है कि घर से गया हुआ आदमी जब घर आता है तो सारे घर के बच्चे अब्बा हमारे वास्ते क्या लाए, अब्बा दादा हमारे पूछे। जब मैं जाऊंगा ये महराज और 7 आसमानों की और नबियों की इमामत और जन्नत और दोजख और जमीन से आसमान पर क्या जाता है, आसमान से अल्लाह के फैसले के, जब सारी सुनाऊंगा तो पूछेंगे हमारे लिए क्या लाए। तो अगर 10वीं दफे में जाके वो 5वीं माफ करवा दी तो मैं क्या दूंगा। एक रिवायत में है कि जो आदमी 5 वक्त की नमाज मस्जिद की जमात के साथ पढ़ता है, मरते वक्त उसको फरिश्ता कलमे की तलकीन करता है। हर आदमी कहना मौसा दुआ करना, अल्लाह खात्मा देता है, खात्मा देता है, रास्ता बताया है। तो खैर उसने 2 रकात नमाज पढ़ी, पीछे आदमी खड़ा था कि आपको बुला रहे हैं। ये जब नमाज पढ़ के दुआ मांग के गए, अल्लाह की शान कि वो तीनों जज खड़े हो गए और इनको शूट मारा, जिनको दुनिया शूट मारती है, हैरान। उन्होंने कहा तशरीफ रखिए। जब ने पूछा कि आप क्या कहते हैं, क्या करते हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं मौका गनीमत है, पता नहीं क्या फैसला करेंगे, क्या होगा, ये मौका है। इसलिए मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह इसको बहुत शर्माते थे, आदमियों को पहचानो और मौके महल को समझो। हर एक को एक लाठी नहीं हाँका जाता। अब ये कैसे कैसे स्पेशलिस्ट हैं, कपड़े शक्ल सूरत ऐसे कोई क्या क्या हैसियत है इनकी,
अल्लाह इनकी उम्र में बरकत दे, इनकी इनसे खूब काम ले, अल्लाह खूब काम ले और मखलूक की खिदमत कराए। और ये भी बीच में सुना दो कि हदीस है, सारी मखलूक अल्लाह का कुंबा है, अल खल्क अयाल अल्लाह अहब الناس الى الله انفعهم للناس او كما قال عليه الصلاه। पूरी मखलूक अल्लाह का कुंबा है, इस पूरे कुंबे में सबसे ज्यादा महबूब अल्लाह को वह है जो उसके कुंबे के लोगों को नफा पहुंचाए। अब ये जो हम मरीज होते हैं, आपका प्यार से एक जुमला कहना, मुझे याद है हमारे जब हम निजामुद्दीन में थे बनने वाली मस्जिद में, तो उसके सामने बहुत बड़ी बिल्डिंग है जहा हाउस के नाम से, उसमें डॉक्टर साहब थे माशाल्लाह, जब वहां होते थे तो नमाज के वक्त भी मस्जिद में आते थे। रात को हजरत रहमतुल्लाह जब हयात साहबा पढ़ते थे उसमें भी होते थे, थोड़ी देर बैठते भी थे। मुझे एक दिन जान पहचान थी, वो हमको पहचानते थे, हमने उनको पहचानना था। मैंने कहा डॉक्टर साहब आप दो टाइम जाते हो नर्सिंग होम, नीयत क्या करते हो? नीयत मेरा जॉब है। अरे बाबा तुम्हारी नौकरी और तुम्हारा जॉब कौन ले रहा है? मैं तो यू कह रहा हूँ कि मुसलमान के हाथ में दोनों हाथ में लग दू, दुनिया भी और दीन भी, दुनिया भी और आखिरत भी। कैसे? मैंने कहा अच्छा तुम जब वार्ड में जाते हो 20-25 बेड हैं, मरीज है, किसी की माँ है, किसी की बहन है, किसी का अब्बा है, किसी का दादा है, वो सारे जितने तसल्ली देते हैं एक तरफ, आप मरीज के पास कितनी देर खड़े होते हैं? खाना खाया था, नींद आई थी, ठीक है ना? कितने घंटे लगे? हमने रिपोर्ट देखी है, बहुत अच्छी जा रही, जल्दी छुट्टी जाएंगे। चाचा आए, भाई आए, अम्मा आए, बीवी आए, डॉक्टर साहब आए थे, डॉक्टर साहब आए थे, रिपोर्ट बहुत अच्छी है, छुट्टी देने वाले। माँ ने कितनी तसल्ली दी, कितना सर पे हाथ फेरा, बीवी ने क्या क्या कहा, लेकिन डॉक्टर साहब के एक जुमले से। तो मैंने कहा ये जो आपने उसका मिजाज पूछा कैसे हो खाया था, इसी का नाम इयादत है, इसी का नाम दिमाग कुर्सी है। अगर आप घर से जाते हो ये नियत कर लो कि मैं बीमार की बीमार कुर्सी के लिए जा रहा हूं, तो फरमाया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सुबह को बीमार की बीमार कुर्सी करता है शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआए मफरत करते, और जो शाम को करता है सुबह तक। मैंने कहा दो वक्त की ड्यूटी है ना, 1,40,000 तो तुमने रोक लिए, 1,40,000 फरिश्ते तो तुम्हारे उसमें आगे। अगर नियत करो, नौकर हो नौकरी है, नौकर हो नौकरी है, तो उधर सारी दुनिया करती है, तुम तो मुसलमान हो, नबी के उम्मती हो, कुरान हदीस वाले हो, अल्लाह ने तुमको रास्ता दिया। आप यकीन मानो मैं कई साल रहे वो वहां, जब भी मिलते थे तो कमल साहब नुस्खे तो हम लिखते हैं बीमारों के, ये गोली, ये कैप्सूल, ये इंजेक्शन और फुला फुला। तुमने तो ऐसा नुस्खा मुझे दिया है कि रोजाना जब बाथरूम से निकलता हूं और अस्पताल के कपड़े पहनता हूं तो पहली नियत करता हूं मैं बीमारों की बीमार कुर्सी के लिए जा रहा हूं रोजाना मुफ्त में वो सारे। मैंने कहा भाई मेरे पास तो कंप्यूटर है नहीं, जब एक मरीज पर सुबह शाम में 1,40,000 हुए और 25 बेड है, तो मैंने कमाने का मैं तो अनपढ़ आदमी हूँ, मुझे नहीं आता वो उंगलियाँ मारना भी है, लेकिन तुमको कैलकुलेट कर लेना कि कितना। हमें तो अल्लाह ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन उनकी उम्मत में जिनकी हर अदा में रहमत ही रहमत, जिनकी हर अदा में इज्जत ही इज्जत, तो खैर उसने पड़ी। उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि मौका अच्छा है, पूरे 6 नंबर फुल इंग्लिश में, वो 3 जज बैठे हुए थे, 6 नंबर बयान किए, 6 नंबर के लिए हमारे 6 नंबर हैं। जब सुनता रहा
अभी जो को मौका नहीं दिया उससे पहले बड़े जज ने कह दिया आप बिल्कुल बेकसूर हैं, जाइए। दुनिया हैरान कि क्या सोच रहे थे कि क्या होगा, ये निकले और आए अपनी गाड़ी में बैठे। वो खुद हमारे यहाँ आए, 4 महीने लगाए, मैं उनको जानता हूँ, बहुत मुझे उन्होंने खुद ये सुनाया सारा कि मैं जब गाड़ी में बैठ गया तो तीनों जज आए। इन 3 महीनों के दरमियान आपको जितना टॉर्चर किया गया है, हम वहां अमेरिका में बैठे बैठे यहाँ कहते आज ये करो आज ये करो, बिजली का करंट भी और ये भी और वो भी जो भी, पहले तो आप हमको माफ कर दो। जज माफी मांग रहे, खुदा करे हम ईमान की ताकत को, अल्लाह की मदद को, अल्लाह की कुदरत को समझे। अल्लाह ने बहुत बड़ा इनाम दिया है। उसके बाद वो कहा कि आपने यूं कहा था कि ये 6 नंबर और जिसकी जिंदगी में ये होते हैं और जो इसकी मेहनत करता है तो इनाम के तौर पर अल्लाह की तरफ से उसको दुआ की ताकत मिलती है और इस मेहनत करने वाले पर दुआ नबियों की तरह कबूल होती है। और साथ ही साथ आपने ये भी सुनाया था कि जो इनको बगैर किसी वजह के छेड़ते हैं और सताते हैं, इनके रास्ते में रुकावटें खड़ी करते हैं, तो फिर इनकी बद्दुआ भी ऐसी लगती है कि नस्लों की खबर खबर ले लेती। आपने सुनाया था, देखिए वो जो कुछ हमने किया हमारी वजह से पहले तो उसको माफ कर दीजिए, और एक रिक्वेस्ट और है, आप हमारे लिए बद्दुआ न कीजिएगा वरना हम और हमारी औलाद कहीं के नहीं रहे। ये अमेरिका से आए हुए जज, खुदा करे इस दावत की मेहनत को, इसकी अजमत को, इसकी अहमियत को, इसकी हिफाजत को, इसके नतीजे में दुनिया आखिरत की फलाह बहबूद को हमारे दिल ले ले और हम अपनी जान और माल और सलाहियतों को इस्तेमाल करें। और ये कभी नहीं कहा नौकरियां छोड़ दो, बीवियों को भेज दो और बच्चों को यतीम खाने में और बस तकलीफ तकलीफ तकलीफ, बिल्कुल नहीं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत ऊंचे दर्जे के सहाबी, नौजवान थे, खूबसूरत थे, शादी हुई लेकिन माशाल्लाह बड़े इबादत गुजार। सुसर साहब ने बहू साहेबा से यानी इनकी दुल्हन से अब्बा ने पूछा, हाँ बेटी हमारे साहबजादे को कैसा पाया, अजी क्या कहना आपके सूफी जी के, क्या कहना आपके सूफी जी के, रात भर नफले दिन भर रोजा हमारे पास तो आए नहीं। समझ गए तुम्हारी शादी, अजीब बात ये थी कि वहाँ सहाबा का एक मिजाज था, जो मसला आया जो प्रॉब्लम आई जो कोई हुई इसका हल अल्लाह का हुक्म देखो नबी का तरीका, वो सीधे आए हजरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अल्लाह के रसूल अब्दुल्ला शादी मैंने कराई और ये हाल है, आप बुला लीजिए। वो आए, अब्दुल्ला क्या करते हो, अल्लाह का शुक्र है रात भर नफले पढ़ता हूँ दिन भर रोजा रखता हूँ। अच्छा तो वही उन समझे थे कि शाबाशी मिलेगी। अब्दुल्ला तेरे तेरी जान का तुझ पर हक है, जो तुझसे मिलने के लिए आवे उसका भी हक है, तेरी बीवी का भी हक है, ये सारा वापस। तो मेरे दोस्तों मैं ये नहीं कहता कि अल्लाह की दी जान माल और सलामियत नहीं, अरे हमारा खाना दावत बन जाएगा, हमारे अच्छे अखलाक, हमारा लोगों से अच्छा बर्तावा, ये खुद दावत बन जाएगा। मुझे याद है और जब हमारी ही अगर ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी कल सीधी, जब हम ही ऊपर से नीचे तक तेरे तो फिर कहाँ समझ में आएगी। एक लड़का आया पेरिस का था, 3 लड़के बाहर खड़े थे कमरे से बाहर, एक पेरिस का था और एक को अभी 3-4 साल हुए शायद, वो हेती अमेरिका में एक जगह है ना हेती, जहाँ वो बहुत बड़ा तूफान और अरे बोलो ना यार है कि नहीं, एक वहाँ का था और एक और से। भाई क्यों खड़े हो,
आपसे मिलने के लिए, हम तो यहाँ बैठे हैं इसके लिए, रोटी यहाँ इसी की खा रहे, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो उसमें जो पेरिस का था उसका नाम मोहम्मद था। मैंने उससे पूछा कि मोहम्मद तुमने कलमा कैसे पढ़ा? उसने कहा कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक पढ़ता रहता है। लोगों को पढ़ने लिखने का शौक होता है, अब कौन वाहियात पढ़ रहा है और कौन अच्छी चीजें पढ़ रहा है कि मैं जो चैप्टर और जो अरब उलटता था मेरा दिल ऐसे खींचता था जैसे मैग्नेट की तरफ लोहा खींचता है। मेरे दिल में मैंने कहा कि लाइफ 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 इज ए लाइफ, ये है लाइफ, ये है जिंदगी। घर गया, घर वाली से कहा कि मैं कलमा, ओ आग बगोला हो गई। इसीलिए कहते हैं कि खाली मर्दों की तकलीफ नहीं है, घरों में माँ बहने की बीवी बच्चों का जहन बनाओ, जैसे सहाबा की औरतों की कुर्बानियाँ, अल्लाह अकबर कैसी कैसी। तो उसने कहा कि उस बिल्डिंग में, पेरिस में तो बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, इसकी चल चल उसमें अक्सर फैमिली मुसलमानों की अलग थे, इनके जैसा होना है, सोने ये नहीं देते रात को, पीते वो हैं कि जो हमें अभी इसका नाम भी नहीं आता, लड़कियां इनकी नंगी फिरती है, इनके जैसा होना है कलमा पढ़ के भाई। तो उसने यू कहा कि सुन, मेरे लिए ये आइडियल नहीं है, ये मेरे लिए नमूना नहीं, जिस अल्लाह ने हमें और तुम्हें पैदा किया है उसने ये कहा है लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नमूना है, जो नबी दे वो ले लो, जिसके करने को कहे उससे करो और जिससे रोके उससे रुक जाओ, तुम्हें इख्तियार है। वो नहीं मानी, अल्लाह की शान। एक दिन उसने खुद सुनाया, घर में बैठा हुआ था, नॉक किया किसी ने, दरवाजा खुला तो एक बहुत खूबसूरत लड़की खड़ी, बहन तुम कौन कहाँ से? कि वो सब बाद में बताऊंगी, पहले तुम मुझे अपने निकाह में तुम है, मैं तो जानता नहीं और तुम कौन कहाँ से? जब बहुत पीछे पड़ी तो उसने कहा कि मैं तो कोई काम मशवरे के बगैर नहीं करता हूँ, हमारे बड़े मोहन इसलिए कहते ना हमारे पूरे काम की असल जान जो है वो मशवरा। और महात्मा साहब रहमतुल्लाह अलैह मरफूजात और क्या क्या, तो अच्छा मशवरा कर, उन्होंने मशवरा किया तो पेरिस के जो इस वक्त भी हैं और अब बाद वो हो गए, उन्होंने कहा कि भाई ये तो अल्लाह की तरफ से है, जब उसने नाक मारी और वो नहीं रही तो अल्लाह ने भेजी है, निकाह कर ले। लेकिन जब निकाह की बात हुई तो इसने कहा कि देखो जी, मैं तो 4 महीने के लिए जाऊंगा और पेरिस की जिंदगी बहुत महंगी है मेरे पास। उस लड़की ने कहा कि 4 नहीं 6 महीने लगाना मुझे, तुझे कुछ नहीं चाहिए, नो पेनी, कोई पेनी नहीं चाहिए, तू मुझे निकाह में कबूल कर ले। अरे मैं तो 4 महीने के बाद फिर हज में भी जाऊंगा, वहां भी तू साल लगा के आना, लेकिन तू जा। और खैर उसका निकाह हो गया। तो उस लड़की ने कहा कि जो जिस रास्ते में आप जा रहे हैं आप खर्च करेंगे और आप कहते हैं कि नमाज पढ़िए सवाब और तस्वीर पढ़िए सवाब, अरे मुझे भी इसमें मेरा भी शेयर कर। उस लड़की ने अब हज में जाओगे तो मेरा भी हिस्सा हो जाएगा। दोस्तों अल्लाह जिसको हिदायत दे उसको कोई गुमराह नहीं कर सकता, लेकिन ये सारा होता है आदमी के अंदर की तलब पर। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अजमाईन 600 साल तक शिर्क में और जहालत में रहे, लेकिन अल्लाह ने उनको पसंद किया। इसीलिए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जो आदमी
अपनी जिंदगी की लगाम, मेरा वक्त, मेरा पैसा, मेरी सलाहियत अपने सही ठिकाने लगे कि मेरी जान मेरे लिए वबाल न बने, मेरा माल मेरे लिए अजाब न बने, मेरी सोच गंदी न हो। जो ये चाहे वो इनका दामन थाम ले। सहाबा के बारे में बताएं कि क्या वजह, उनकी चार नाकें थी, छह आंखें नहीं, आदमी तो मर जैसे थे। ये सबसे बड़ी चीजें थी। अबर रोहन कुलूबन, दिलों के बहुत पाप, किसी की तरफ से हसद न कीना न कपट। अहमकहुम इल्मन, ये नहीं कि जिससे जो सुन लेके भागे, पूरी तहकीक करते थे, उलमा से पूछते थे, वहां तो हुजूर मौजूद थे। अकल्लुहुम तकल्लुफा, जिंदगी बहुत सिंपल, सादा और अच्छी। इंतखबहुम अल्लाह लिसहबत नबीही वले नकल दीनही, इनकी खास बात यह है कि अल्लाह ने बराहे रास्त अपनी नजर इंतखाब से इनको इंतखाब मुंतखब किया है अपने नबी के साथ रहने के लिए और नबी वाला दीन दुनिया में पहुंचावे इसके लिए। अब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं है हमारे घर में, लेकिन हुजूर का पूरा दिन हमारे कि वो बहुत खुशकिस्मत जिनको अल्लाह पाक इसके लिए पसंद कर ले, ये खुद भी दीनदार बने, हुजूर के एक अदा को अपनी जिंदगी में जगह दें और फिर दूसरों को प्यार से, हिकमत से, मोहब्बत से। और ऐसे कितने किस्से, कितने वाकयात हैं। मेरे दोस्तों यूँ कहते हैं, बहुत शादियां देखी, बहुत शादियां देखी, बड़ी बरातें देखी, बड़े वली ने कहा दुआ करो मेरी भी शादी हो जाए। कहते हैं ना, बरातें बहुत देखी, वली ने बहुत खाए। अरे हाँ हाँ मौल साहब, तुमने बहुत कारगुजारियां सुनाई, दुआ करो अल्लाह हमको भी कबूल कर ले। अरे कहो ना आमीन आमीन। इसलिए दोस्तों मैंने कहा, एक ये तीनों चीजों पर जो अल्लाह ने अख्तियार दिया है, दुनिया रख के जन्नत बने जब तक दुनिया में रहे, और सकरात से लेके जन्नत के फैसले तक वो सारे फजाइल जो हुजूर ने बयान किए वो सारा मिले, वो भी इन्हीं तीनों ताकतों के सही इस्तेमाल का नतीजा। दुनिया जहन्नम कदा, घर जहन्नम कदा, कहीं चैन न सुकून, न कारोबार, न रिश्तेदार, मरते वक्त के सकरात में सख्ती, कब्र जहन्नम का गला और आगे जहन्नम तक का फैसला, ये सारा। और इस वक्त दुनिया में जितना अच्छा या बुरा जो कुछ है, जिंदगी के मुख्तलिफ शोबे हैं, कमाइयों में, खर्च करने में, शादियों में, खाने में, पीने में, पहनने में, ओढ़ने में, बोलने सुनने देखने में, जितना अच्छा या बुरा है वो इन्हीं तीनों ताकतों के सही या गलत इस्तेमाल का नतीजा है। इसीलिए लोग कहते हैं कि जिन सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम को आइडियल बनाया, नमूना बनाया, उनको पहला सबक ये दिया था, तुम्हारे पास जो वक्त है, तुम्हारे पास जो पैसा है, जो समझ बूझ है, ये तुम्हारी अपनी मिल्क नहीं है, अल्लाह की अमानत है। उस अमानत को अमानतदारी के साथ अदा करने के लिए अल्लाह ने खुद नमूना मोहम्मद रसूल अल्लाह को भेजा। जब इस मेहनत को इज्तिमाही तौर पर किया जाता है तो मैंने कहा ना कि दूसरा एक वो है तीका था, वो भी आया, भाई तू कैसे है? उसने कहा कि मेरे अब्बा पादरी थे और कितने लोग कन्वर्ट हुए, लेकिन उनको खुद को ख्याल ये था कि जो बात हक है वो, तो कई कई दिन तक एक मकान में चुपचाप हो जाते। अल्लाह की शान, उनका हिदायत तो अल्लाह देते हैं। एक दफे बैठे हुए थे, आवाज सुनी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अब देख रहे तो कोई आदमी नहीं, तख्ती के लिए एक पर्दे आदमी था, मालूम हुआ कि मुझे जिस हक की तलाश है उसका बुनियादी कलमा ये है।
कि मेरे अब्बा ने कलमा पढ़ा, हम चार भाई चारों ने कलमा पढ़ा, और इस कलमे की हकीकत और इस कलमे के नाते जो जिम्मेदारी हम पर आती है उसको सीखने के लिए चार महीने के वास्ते मैं यहाँ आया। मेरे दोस्तों एक किस्सा नहीं है, हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला पहुँच गए। अरे याद आया, मैंने बीच में कहा था ना, पहुँच गए। रास्ते में पहुँचने से पहले जैसे आदमी सफर में होता है तो कभी सामान कम हो जाता है तो साथ जाने का भैया क्या करें, पैसा तो है नहीं। तो उन काफिले वालों ने कहा कि ये कोई नया छोकरा है इसको बेच लो। तो उन काफिले वालों ने हजरत सलमान को एक यहूदी के हाथ बेचा, और यहूदी ने उनको बाग में दरख्तों को पानी पिलाने और खजूरें उतारने पर लगा दिया। अल्लाह की शान में तो अल्लाह का अल्लाह है, जब किसी को राह देते हैं, हिदायत देते हैं, किसी को चाहते हैं तो जो दाग देता है वो चबाने को भी देता है। एक दिन हजरत सलमान खजूरें उतारने के लिए चढ़े हुए थे, नीचे बाग वाला जो था उसका चचा साहब भाया आया और बहुत अदर तबे इशाएं बकने लगा। अरे भाई क्या हुआ? अरे क्या बताऊं, यहाँ एक आदमी आया है और ये कहता है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ और लोग उसके पीछे दीवार में फिर रहे हैं। हजरत सलमान ने सुन ली कि मैं करीब पहुंचा हूं, वो उतरे खजूर वगैरह, थोड़ी सी इजाजत चाहिए। ये जैसे दुबई वगैरह जाते हैं और उनके शेख से वो कहते हैं रह काम करो, 12-12 घंटे काम करते हैं ना, खाना भी अपने हाथ से पकाते हैं, जूता उतारने की भी फुर्सत नहीं होती, जूता पहने ही सो जाते हैं। पैसा पैसा। एक मरतबा अलीगढ़ से एक नौजवान आए, हजरत जी रहमतुल्लाह साहब वहाँ मौजूद थे। हजरत में सुबह दुबई जा रहा हूँ, मेरा जवाब फरमा है, जॉब के लिए जा रहे थे। हजरत जी रहमतुल्लाह ने अभी बात फरमाए, अच्छा भाई दुबई जा रहे तो दुबई का अल्लाह ने आपको हमारा भी सलाम क्या देना। हजरत जी अल्लाह करने वाले हैं, जितना मुकद्दर में है वो मिल के रहेगा। इसीने कहा रिज्क बकदरे मुकद्दर, दीन बकदरे मशक्कत। मुकद्दर में जितना रोज तो उतनी मिलेगी, लेकिन दीन जिंदगी में उतना आएगा जितनी मेहनत मुजाहदा जितनी कुर्बानियां। तो हजरत सलमान को मौका मिला दूसरे मौके पर, कुछ खजूरें लेके गए। अरे भाई आप लोग मुसाफिर हो और वो पता नहीं कहाँ क्या हुआ, ये मेरे पास थोड़ी सी सदके की खजूरें हैं। हजूर फरमाया हम सदके की भी खाते। अब तो इनकी तो बाछे चल गया, बिल्कुल निशाने पे लगा है, अब इंतजार न रहो यहूदी के यहाँ काम करने। एक दिन हजीर की खजूरें लेकर आए, वो उस दिन तो आप हजरात ने मना कर दिया था लेकिन ये तो हजीर की है, रख दो कबूल कर देना। अब तो और मोहर लग गई, अब इंतजार है उस मोहर का। मसल मशहूर है प्यासा कुएं के पास जाता है, खुदा जब मेहरबान होता है कुआं खुद खींच के आता है। अरे जमजम आता है कि नहीं लोगों के पास? उमरा तो उन्होंने किया, हज तो उन्होंने किया, अब वो तुम्हें भर भर के घर पहुंचाते नहीं, कुआं आता नहीं। हजरत सलमान रजी अल्लाह तआला को तीसरी अलामत का इंतजार है। हजूर चादर ओढ़े हुए हैं, सब सामने हैं, हजरत सलमान पीछे बैठ गए लेकिन चादर ओढ़े हुए हैं। अल्लाह अल्लाह है, हवा चलाई अल्लाह ने और तेज हवा चली, हजूर की चादर उतर गई, वो मोहर खुल गई। हजरत सलमान अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नक रसूलुल्लाह पहुंच गए अंदर की तलब। और फिर तो उनको इतना चाहा, इतना चाहा हजूर ने कि फरमाया सलमान मिन्ना अहलल बैत, सलमान तो हमारा फैमिली मेंबर है। और क्या क्या उनके फजाइल। मेरे दोस्तों अगर हमारे दिलों में तलब है तो अल्लाह ने, जैसे सहाबा में तलब पैदा हुई तो अल्लाह ने कितनी तलब पेटी। और एक है वही कहा ना
कि समझदार वो है जो अपनी हलाल हराम जायज नाजायज अपना फर्ज जो इसकी कोई परवाह नहीं, बस मनमानी जी की चाहिए, मनमानी जी कि उससे ज्यादा कोई नादान नहीं। और जो इस पर काबू पावे और उनके लिए मरना है, मरने के खुदा को मुंह दिखाना है और हर चीज का जवाब देना है, जो इसकी इसकी रोशनी में कारोबार भी करेगा, नौकरी भी करेगा, कारखाने भी चलाएगा, सब कुछ करेगा, उसकी दुनिया भी बनेगी आखिरत भी बनेगी। लेकिन कोई चीज बगैर सीखे नहीं आती और पहले सीखने का शौक पैदा होता है। ये बड़े बड़े शेख अलहजी सब बड़े बड़े मौलाना और बुजुर्गाना जी सहाबा आखिर तक हुजूर से सीखते रहे, हुजूर खुद तालीम के हलके में, और आपने फरमाया मुझे सिखाने वाला बना के भेजा। मैं दोस्तों ये दीन सीखना है लेकिन पहले तलब पैदा हो कि मुझे दीन सीखना है, उसके लिए 4 महीने मांगते हैं। अब बताओ कौन तैयार है? और ये महीने बड़े अजीब है, मेराज भी, शबे बराज भी, शबे कदर भी, कुरान का नुज़ूल भी, और जहाँ से इस्लाम की तारीफ